किस राज्य ने अपना पहला पक्षी महोत्सव कलरव का उद्घाटन किया है? बिहार। सृष्टि गोस्वामी किस राज्य की एक दिन की मुख्यमंत्री बनी थी? उत्तराखंड। संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट नाइट 21 किन किन देशों के मध्य हुआ है? भारत और फ्रांस। महिला अधिकारिता पर पहली बार मंत्रिस्तरीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? जिनेवा। अगलेगा द्वीप किस देश में स्थित है? मॉरिशस। आप कमेंट बॉक्स में बताइए इसरो ने किस देश के अमेजोनिया 1 उपग्रह को लॉन्च किया है? लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।